ज्योतिष शास्त्र के अनुसार महालक्ष्मी 4 राशियों को अब धन की बारिश करने वाली है। इन 4 राशियों के ऊपर बता दें आपको, आज हम आपको ऐसी 4 राशियों के बारे में बताएंगे जिनके ऊपर धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा बरस रही है और अब उनके ऊपर पैसों की मानो बारिश हो सकती है। दिवाली से पहले ही ये लोग मालामाल होते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें आपको, दिवाली पर माँ लक्ष्मी को पूजा जाता है और ऐसा माना जाता है कि अगर एक बार धन की देवी माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर लिया जाए तो इंसान के धन धान्य के भंडार हमेशा ही भरे रहते हैं। अब दिवाली के इस खास मौके पर इन 4 राशियों से माँ लक्ष्मी खुश होती हुई नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से अब ये 4 राशियां एक ही झटके में गरीब से अमीर बन सकती हैं। एक ही झटके में इनकी गरीबी खत्म हो जाएगी, सभी परेशानियों का अंत हो जाएगा। आपका आने वाला जीवन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आपका आने वाला समय बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। बेहतर परिणाम आपको देखने को मिलेंगे, सकारात्मक कार्य आपको देखने को मिलेंगे। सोच में एक पॉजिटिविटी आ रही है जो कि आपके भविष्य के लिए काफ़ी अच्छी रहने वाली है। कार्य क्षेत्र और ऑफिस में अपने भविष्य के प्रति खुद को उत्साहित महसूस करने वाले हैं। आपको रोजगार के नए नए लाभकारी अवसर मिलने वाले हैं। आपको सच्चे प्यार की अब प्राप्ति होने वाली है। आपके लिए समय काफ़ी शुभ और अति उत्तम है, जिसमें आपका आर्थिक पक्ष भी मजबूत हो रहा है और आपके वैवाहिक जीवन में सुख शांति आ रही है। चलिए बताते हैं आपको उन 4 राशियों के बारे में जिनका हम जिक्र कर रहे हैं। तो वो राशियां हैं मेष, मिथुन, कुंभ और तुला। इसी तरह रोजाना अपनी राशियों के बारे में जानने के लिए देखते रहे हमारा चैनल और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।